ये है यूनिकॉर्न 160 और इसमें वॉल गाइड पूरी तरह से टूट गया था, ये देख सकते हो आप, और ये वॉल भी ऊपर से पूरा घिस गया है। तो अभी हम इसको सही कराएंगे और कैसे सही कराएंगे और कहाँ पर जाके सही कराएंगे, तो वीडियो को पूरा देखना। ये देख सकते हो पूरा वॉल गाइड टूट गया है और ये वॉल देख सकते हो ऊपर पूरा घिस गया है। तो अभी ये वॉल भी, ये वाला भी अभी घिसने ही वाला था कि इतने में गाड़ी वाला गाड़ी गाड़ी लेके आया। तो गाड़ी में इतना बुरा आवाज़ आ रहा था कि बहुत बुरा आवाज़ आ रहा था गाड़ी वाला, फिर भी ये वॉल गाइड टूटा था फिर भी गाड़ी चालू करके लेके आया था। तो अभी हम इसको प्रॉपर दोनों वॉल नया डालेंगे और गाइड भी, दोनों वॉल गाइड दोनों चेंज करेंगे। तो इसके लिए हमें जाना पड़ेगा लेथ वाले के पास। तो हम जाएंगे खानवेल में लेथ वाले के पास। तो ये खानवेल में लेथ वाला कहाँ है ये भी मैं आपको बताऊंगा, पूरा एड्रेस और पूरा सही से पूरी डिटेल के साथ ये वीडियो होने वाली। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। ये देख सकते हो वाल ऊपर से, वाल कहाँ रहता देख सकते हो, पूरा घिस के कट गया था वो। तो अब हम इसको लेके जाएंगे खानवेल। तो खानवेल में लेथ वाले के पास क्या क्या काम होते हैं और आप वहाँ पर कैसे जा सकते हो ये भी मैं वीडियो में बताऊँगा। तो चलते हैं अभी, पूरा सामान लेके खानवेल निकलते हैं और उसका एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आप बाई चांस कभी उधर जाओगे तो वहाँ पर जा सकते हो। तो अभी हम रास्ते में, शायद अभी उद्वा से थोड़ा पीछे हैं। तो वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही फ्री है, कोई पैसा नहीं लगता। ऐसी बाइक से जुड़ी वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अभी हम जा रहे हैं उद्वा, थोड़ी देर में पहुंचेंगे। बाद में आप लोगों को कहाँ से और कैसे जाना है ये मैं आप लोगों को उद्वा जाके दिखाता हूँ। तो अभी ये रास्ते में मेरे को भाई साहब दिखे जो हमारे महाराष्ट्र से, ये गाड़ी में बहुत धुआं मार रहा है। ये देख सकते हो, ये इंजन बनवाने के लिए खानवेल जा रहे हैं। तो खानवेल आप जाना चाहते हो तो वहाँ पर जा सकते हो। वहाँ पर आप लोगों को तुरंत 1 घंटे में इंजन बना के मिल जाएगा, क्योंकि हम लोग यहाँ से इंजन खोल के वहाँ पर लेके जाते हैं। तो वहाँ पर वही काम तुरंत लेथ वाला पास में ही होने की वजह से तुरंत हो जाता है। और एक ये भाई साहब, ये वाले भाई साहब के आगे जो गाड़ी है वो भी बहुत गाड़ी, ये देखो ये भी गाड़ी धुआं मार रही थी, ये भी वहाँ पर इंजन ही बनवाने जा रहे हैं। तो वहाँ पर बहुत ही सस्ते में काम हो जाता है। अगर आप कहाँ जाना चाहते हो तो वहाँ पर जा सकते हो, क्योंकि वहाँ पर हाथों हाथ तुरंत काम हो जाता है। ये एक वहाँ का जाने का फायदा है। तो अभी हम खानवेल पहुँच गए हैं, अभी थोड़ी देर में दुकान पे पहुँच जाएंगे। तो फटाफट से अभी दुकान पे जाके आप लोगों को दिखाता हूँ कि कहाँ पर दुकान है और वहाँ पर कैसे पहुँचना है। तो यहाँ पर अगर आप आते हो तो हेलमेट ज़रूर पहन के आना, नहीं तो यहाँ पर आप लोगों को पुलिस वाले रोक देंगे। और अगर आप महाराष्ट्र से आ रहे हो तो आप लोगों को ज़रूर से गाड़ी देख के ही वो लोग रोक लेंगे। मेरे पास ये थार है जिसका नाम रखा है हमने थार। तो ये है डीडी दमन का गाड़ी है, तो मेरे को यहाँ पर कोई रोकने वाला है नहीं। और गैरेज से मैं आया हूँ, कपड़ा वगैरह सब गैरेज का, तो मेरे को यहाँ पर कोई रोकने वाला नहीं है। तो अभी चलते हैं और उधर मिल। अगर आप उद्वा की तरफ से अगर पहली बार यहाँ पर खानवेल में आ रहे हो तो ये यहाँ पर आप लोगों को तितली गार्डन मिलेगा जगह, अगर उद्वा की ओर से आओगे तो यहाँ से अभी हमें जाना है, सीधा जाना है और 4 रास्ता आएंगे। तो 4 रास्ता पर जाके आप लोगों को दिखाता हूँ कि आप लोगों को कहाँ से जाना है। तो चलो अभी चलते हैं। तो जैसे ही आप तितली गार्डन के थोड़ा सा आप आगे आएंगे तो आप लोगों को ये बोर्ड दिखेगा, यहाँ से आपको लेफ्ट 4 रास्ता आएंगे, वहाँ से आपको लेफ्ट साइड में मुड़ना है सिलवासर वाले रास्ते पे। तो अभी चलो हम आ गए, ये है 4 रास्ता, यहाँ से आपको लेफ्ट साइड टर्न लेना है, लेफ्ट साइड वाले पे। अभी मैं पहुंच गया हूँ दुकान पे, दुकान के जस्ट सामने हूँ। तो ये है सिलवास वाला रास्ता, सिलवास की तरफ जाता है। और ये है लेथ वाले का दुकान, देख सकते हो दुकान नंबर 7 से
इंजीनियरिंग सर्विस। और यहाँ से ये है 4 रास्ते की ओर रास्ता जाता है जहाँ से हम लोग आए हैं अभी। तो यहाँ पर अगर आपके बाइक का टी बैंड हो तो शॉकअब्जॉर्बर बैंड हो तो वो भी यहाँ पर आपका ठीक हो जाएगा। और लेथ से जुड़ी हुई बहुत सी काम आपके यहाँ पर हो जाएंगे, जैसे कि बोरिंग करना, पाइप बेंड और थ्रेड, इंजन के बोल्ट के थ्रेड जो लगते हैं वो थ्रेड अगर स्लिप हो जाए तो वो भी यहाँ पर आप लोगों को बना के मिलेंगे। यहाँ लेथ से जुड़ी यहाँ पर सभी काम आप लोगों को तुरंत करके मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा काम अभी फाइनल हो गया है, तो अभी दिखाता हूँ। ये देखो, इसमें भी वॉल गाइड नया डाला है और ये वाला भी वॉल गाइड दोनों नया डाल दें और साथ में वॉल भी नया डाल के ग्राइंडिंग करके हमने ले लिए। तो अभी इसको हम लेके जाएंगे दुकान पे और फिटिंग कर दें। और आप बताना कि ये वीडियो कैसा लगा। अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं प्रयास करूँ कि उस पर आप लोगों को वीडियो बना के दूँ। तो अभी हम दुकान पे आए हैं और मैंने दिखाया था जो वाल खींच गया था, तो उसके जो ये नट ये देख सकते हो, ये पूरा वाल पे लग लग के पूरा कट गया था। तो अभी ये हम दोनों नया डाल देंगे, ओरिजिनल वाले दोनों नए डाल देंगे। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं ऐसी ही एक अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।